एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार आज 7 जिले में निर्धूम बर्षिब 10 जाए विस्तीर्ण अंचल में वर्षा। तेज आग को केउ अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब केउ अंचल को यार प्रभाव अधिक अधिक मात्रा रही संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिक अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताहाले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य रे आसंता 10 तारिख जाए भल वर्षा हेब, विस्तीर्ण अंचल में बर्षिब। तेबे आज 7 जिले में निर्धूम वर्षा हेब। तेबे गंजाम, गजपति, अनुगुल, केन्दुझर, रायगड़ा, कंधमाल और मयूरभंज में प्रबल झड़ वर्षा हो पारे बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। एही सब जिला पई ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेबे 7 जिले में झड़ वर्षा सहित 40 ରୁ 50 किमी बेगरे पवन बहिबार आशंका रही। एथिपाई पाणीपाग विभाग सतर्क कराइछि। सेहिभଳି उपकूल अभ्यंतरणर केतेक स्थान रे वर्षा घड़घड़ी सह 30 ରୁ 40 किमी बेगरे पवन बहिपारे। तेबे बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़ और ढेंकानाल रे कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा हो पारे। एथिपाई येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। सेहिपरि गुरुवार बालेश्वर, भद्रक, मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल और जाजपुर रे 30 ରୁ 40 किमी बेगरे पवन बहिपारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षर कहुଯାଇଛି। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउ जिल्लारू देखुछन्ते एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।